दोस्तों, आपका एबीसी इंस्टीट्यूट में स्वागत है। एक हमारे पास एक आज एक लैपटॉप आया हुआ था। इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही थी, इसका फ़ैन आवाज़ कर रहा था। अभी हमने इसके फ़ैन को बिल्कुल अच्छे से सर्विस कर दिया और इसको फिक्स कर दिया है। अब हम देखेंगे इसका फ़ैन प्रॉपर चल रहा है या नहीं चल रहा है। अभी क्या था कि ये फंस रहा था और इसमें आवाज़ आ रही थी। अभी तो प्रॉपर इसकी सर्विस हो चुकी है। अब हम इसको दोबारा से चेक करते हैं कि अब आवाज़ ये कर रहा है या नहीं कर रहा है। हम इसको चेक करते हैं एक बार। देखिए आप, इसको हम प्रॉपर लगाते हैं, फिर इसको हम चेक करेंगे कि आवाज़ कर रहा है या नहीं कर रहा है। ये आपका ऑन ऑफ का स्विच है, इसको आप यहाँ पे लगा दोगे इजीली। नो वैल्यू नो बीप। सही। ये आपका टच पैड कनेक्टर है, इसको भी हम लगा देते हैं। तो अगर टच पैड प्रॉपर काम नहीं कर रहा तो इसमें कार्बन वगैरह आ जाते हैं, तब भी ये काम नहीं करता। हमने टच पैड लगा दिया, इसको हम वापस सही से बैठा लेंगे। अब हम इसके स्क्रू लगा के एक बार इसको टाइट कर देंगे। देना स्क्रू। अब हम इसके स्क्रू को लगाएंगे और इसको चेक करेंगे ये काम कर रहा है नहीं। इसको फिलहाल हम ऐसे ही ओपनली चेक करेंगे, क्योंकि अगर दिक्कत होगी तो इसका फैन चेंज हो जाएगा। दो ये मेन स्क्रू हिंच के ये लगा देते हैं। इसकी रैम और हार्ड डिस्क लगा के हम चेक कर लेंगे। इसका फैन तो चल रहा है प्रॉपर, बट डिस्प्ले नहीं आई है। ये देखिए, इसका फैन भी सही हो गया, उसमें डिस्प्ले नहीं आ रही थी, अब डिस्प्ले भी आने लगी। ओके हो गया। आपको अवेलेबल लैपटॉप रिपेयरिंग का कोर्स करना है तो आप एबीसी इंस्टीट्यूट में ज्वाइन कीजिए।